This is me, Mehran. This is me, Arsalan. And this is Arsalanfalls. What makes this happy faster? अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब खैरियत से होंगे एंड आई ऑल्सो होप कि मेरी आवाज़ जो है वो आपको साफ आ रही होगी, क्योंकि आई एम राइट नाउ एट Arsalanfalls। और मज़े की बात यह है कि वाई आई एम सो एक्साइटेड बिकॉज ये जो वाटरफॉल है ये मेरे भाई के नाम पे जो अभी कैमरे के पीछे है। और कहानी इसकी ये है कि बहुत दिनों से बोर हो रहे थे बैठे हुए, और लास्ट ईयर हम यहाँ पे आए थे बट यहाँ नीचे आने का हमें शर्फ हासिल नहीं हो पाया। इस बार थोड़ा एडवेंचर करके रिस्क लेके फाइनली हम लोग यहाँ आए हैं। तो सबसे पहले आप देखें हम यहाँ आए कैसे। Wait tonight, better off. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrows. Talk to me. We'll make a new tomorrow. Talk to me. One night to find the answer. Talk to me. What makes this heart beat faster? This happy faster. एक बात मैं इस वाटरफॉल के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि इस वाटरफॉल के उस पर्टिकुलर पॉइंट पे जाने का कोई रास्ता नहीं है। तो अगर किसी रेफरेंस या किसी भी क्लू से आप यहाँ पहुँच भी जाते हैं, वहाँ जाने की गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा। सो माइंड इट। और सबसे मेन इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इस वाटरफॉल की मैं अपनी तरफ से जो लोकेशन है वो सीक्रेट रख रहा हूँ। आई वोंट बी रिवीलिंग इट। ऑल्दो मैं यहाँ आई बटन में एक वीडियो का लिंक डाल देता हूँ जहाँ से आपको एक आइडिया मिल सकता है, बट मैं क्लियरली नहीं बताऊँगा। राइट। सो अभी आप देखिए हम लोगों ने यहाँ पे क्या क्या एडवेंचर किए। हम लोग उस पर्टिकुलर जगह पे बैठे, हमने वहाँ खाना खाया। सो हैव अ लुक एट दैट। अब आप सीन्स चेक करें वाटरफॉल के राइट फ्रॉम द टॉप। सो कम अलोंग विद मी। This happy faster.
बारिश हो। आप लोगों से बात किए हुए इट्स बिन अ लॉन्ग टाइम। आज मैं चाह रहा था कि काफ़ी ज़्यादा बातें हो, बट ना माहौल इस बात की इजाज़त दे रहा है। बारिश कंटिन्यूसली बढ़ी जा रही है और यहाँ से रोड तक कम से कम 1 घंटे का ट्रैक है, दैट इज़ कम्प्लीटली अपहिल। और उससे भी मज़े की बात यह है कि गाड़ी में तेल जो है वो ऑलमोस्ट ना के बराबर है और हम दूसरी स्टेट में है ठीक है, तो वहाँ से अपने घर जाना है एक ही दिन में। इट्स अ वेरी बिग चैलेंज। अल्लाह से दुआ है कि हम लोग टाइम पे वहाँ पहुँच जाएं। तो अभी ज़्यादा डैश ना करते हुए चलते हैं गाड़ी के पास सबसे पहले, और अगर इंशाल्लाह सब सही रहा तो आपसे गाड़ी में बात करता हूँ। सो सी यू वेरी सून। ये एम्प्टी हुई है ना, ये हमारे सफर की शुरुआत में ही एम्प्टी हो गई थी तेल भराने के बावजूद, बट स्टिल अल्लाह का नाम लेके और थोड़ा सा रिस्क लेके हम लोग निकल गए दूसरी स्टेट में निकल आए। और अभी आई थिंक हमें वापसी के सफर में कोई 3-4 किलोमीटर हो गए हुए हैं और अल्लाह से दुआ है कि हम लोग सही सलामत इंशाल्लाह अपने घर पहुंच जाए इसी सुई के साथ। सो सी यू एट द होम नाउ। हाँ, दूर तक इस जंगल में कोई हाँ, दूर यार ये हाँ और हाँ चुप कर। और हाँ, और दूर तक इस जंगल में हमें सुनसान रोड है, पुलिस नहीं है। हाँ, दूर तक सुनसान रोड पे कोई पेट्रोल पंप, कोई इंसान, किसी का नामो निशान नहीं। रोड दिखाओ ना इनको।